बसमिल्लर अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत राहम वाला मौजा सामीन आज की हमारी वीडियो अज़ीम के अकवालों पर मुश्तिल है खजूर को रोज़ाना नाश्ते में खाने से अंदरूनी जरासीम का ख़ात्मा हो जाता है मीठी चीज खाने के बाद ठंडा पानी पीने से दाँत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं सफ़ेद मुर्गे की आवाज जहाँ तक पहुँचती है वहाँ से जिन्नात भाग जाते हैं बारिश का पानी जिसम को पाक करता है और अमराज को दूर करता है शुगर की बीमारी में पलवनजी बड़ी अहमियत की हामिल है तकरीबन चार हफ्तों तक सिर्फ छः दाने फजर के वक्त और इशा के वक्त पानी के साथ नगल लें इन शुगर ख़त्म हो जाएगी जल्दी के दर्द को दूर करती है रोज़ाना तीन खजूरें खाने से सीने के बलगम दूर हो जाती है अड़वे बादाम का तेल सर पर लगाने से सिकरी जुए मर जाती हैं अदरक इस्तेमाल करने वाला बंदा जिंदगी भर बीमार नहीं होता अचानक बुखार हो जाए तो मेथी का पानी पीने से बुखार फौरी दूर हो जाता है ज़्यादा अंडे खाने से चेहरे पर छाइयाँ पड़ जाती हैं जिसको दमे का मर्ज़ हो उसको चाहिए कि खाने में अजवैन का इस्तेमाल किया करे गले के दर्द में दूध से बेहतर कोई चीज़ नहीं बुखार का मरीज़ सेब का फल इस्तेमाल करे इंसान ज़यफ़ हो जाए या ज़्यादा कमज़ोर हो जाए उसको गोश्त दूध में पकाकर खिलाओ बहुत ताकत बढ़ती है ज़्यादा पानी पीने के बाद फल खाने से मेदे में दर्द पैदा हो जाता है देसी अजवाइन एक छोटा चम्मच दिन में एक बार पानी के हमरा लें इससे चेहरे का रंग निखर जाता है और पेट के अमराज का शाफी इलाज है हरी सब्जियां मसलन मटर मूली साग और सलाद के इस्तेमाल से डिप्रेशन के मर्ज से छुटकारा हासिल कर सकते हैं धूप के अंदर निकलने की वजह से रंग सावला पड़ गया हो तो अंगूर का थोड़ा सा रस चेहरे पर मल लें जब रस खुश्क हो जाए तो चेहरे को धो लें एलोवेरा में हल्दी शामिल करके चेहरे पर लगा लो दाग दूर हो जाएंगे ज़्यादा ठंडा पानी इस्तेमाल करने से जिसमानी थकावट में इजाफा होता है अगर आपको पेट का दर्द हो तो पुदीने के पत्ते चबा लो अफाका होगा रात को वजू करके सोया करो बरकत होगी ज्यादा पानी पीने वाला बंदा हमेशा ताकतवर और तवाना रहता है ज्यादा खाने वाला सोचता रहता है ज्यादा बोलने वाला बंदा कम अकल होता है औरत को रोजाना रात को चलगोजा खिला दिया करो रंग सफेद हो जाएगा झुरियाँ ख़त्म होने लगेंगी और चेहरे पर नूर आ जाएगा खरबूजे के छिलकों को उबाल कर पानी से अपना धो धोलें रंग साफ और गोरा हो जाएगा रोजाना अपने हाथों पाओ की हथेलियों और तिलों के तेल की मालिश करके सोया करें आप काफ़ी सारी बीमारियों से महफूज रहेंगे अमरूद खाने से जहनी तनाव कम होता है निहार मुँह रोज़ाना शहद चाट लेने से कोई भी बड़ी बीमारी नहीं होगी इस बगोल रोजाना इस्तेमाल करने से मदे की तजाबियत दूर हो जाती है और मददे की जलन से निजात मिलती है जानवर की गर्दन के करीब वाला गोश्त खाओ आपकी यादाश्त तेज़ होगी और हाफिज़ा मजबूत होगा भूलने का मसला यादाश्त की कमज़ोरी का मसला हो तो दूध में बादाम और खजूरें डालकर खाया करें सत्तर साल तक कोई बात नहीं भूलेगी दिमाग कंप्यूटर जैसा तेज़ हो जाएगा अगर अपनी सेहत को हमेशा के लिए अच्छा रखना चाहते हैं तो चावलों के बाद दूध ना पिए नहार मुंह भुने हुए चने खाने से कभी हाफज़ा कमज़ोर नहीं होगा रोगन बादाम पी लेने से दिमागी कमजोरी दिमागी खुशकी और चक्कर आना बंद हो जाते हैं जिन अफराद पर मोटापा आ जाए या टांगों में खिंचाव रहता है वो चावल हर ना खाएं। जिन लोगों को अक्सर पेट में गैस की शिकायत रहती है उनको चाहिए कि हर खाने के बाद काला जीरा काली मिर्च के दाने की मकदार के बराबर पानी के साथ खाएं धूप का हमारे दिमाग पर भी असर होता है डिप्रेशन ख़त्म होता है और मूड अच्छा रहता है धूप कैंसर जैसी बीमारियों से बचाती है किन्नो खाने से पेट की चर्बी कंट्रोल में रहती है सजदे के अंदर चेहरे और दिमाग की तरफ खून का बहाव बढ़ जाता है यूं दिमाग की सेहत बेहतरीन रहती है और चेहरा निखर जाता है वज़न कम करने और मोटापा दूर करने के लिए रोटी खाएं, पराठा ना खाएं।